सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल टेक्निकल GBR, फिर बेल आइकन को दबाइए टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए। D7200 को पहली बार अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ मैं। इसमें जो सारी फीचर्स आपको बताता हूँ, इसमें मेगापिक्सल 24 2 मेगापिक्सल मिल जाता है आपको। इसमें 25600 ISO मिल जाएगा आपको। 51 फोकस पॉइंट मिल जाएंगे आपको। 6 फ्रेम पर सेकंड मिल जाता है। 1080x1920 HD रिकॉर्डिंग है। Nikon D7200 में आपको वाईफाई NFC मिल जाती है। HDMI से कनेक्ट कर सकते हैं। Expeed 4 का प्रोसेसर है इसमें। 18-105 के लेंस के साथ 3.5 अपर्चर है इसमें। Hey guys, this is Gabbar. You watching my YouTube channel Technical GBR. Let's go for it. और अपन इसको अनबॉक्सिंग करेंगे। सबसे पहले देखेंगे इसके अंदर क्या है। ये गाइडेंस की बुक्स है और ये 50% डिस्काउंट है इसका। इन सबको अपन साइड में रखेंगे। ऑन करेंगे। इसमें निकलेगा आपका एक बैटरी चार्जर रहेगा जो कि निकॉन का रहेगा, तो साइड में रख देंगे। और ये निकॉन की बैटरी तो साइड में रखेंगे। और इसमें एक बैटरी चार्जर है, बैटरी केबल है जो कि पॉलीथीन में है। और ये USB केबल है जो कि कंप्यूटर से या TV से इसको कनेक्ट कर सकते हैं अपन इसको। और इसके अलावा निकालेंगे इसमें एक पाउच है, लेंस का पाउच है, लेंस रखने का काम आता है इसको। और इसमें एक लेंस का हुड है ऐसा। और फिर इसका निकालेंगे लेंस, निकालेंगे इसका। अठारह 105 लेंस DX है, निकॉन DX 18-105 VR, ऑटो फोकस, मैनुअल, VR ऑन ऑफ। ये कैमरा मैंने फोटोग्राफी के लिए लिया है क्योंकि मैं इसी फील्ड से हूँ और मेरे एक फ्रेंड ने इसका नाम मुझे बताया है, इसका नाम टिल्लू रखना, तो इसका नाम टिल्लू है। और मैं अगले संडे एक और अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ जो कि निकॉन D850 की है। जो तो आप इस वीडियो को और इस वीडियो को देखें और लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। तो साइड में रखेंगे। फिर इसके बाद निकालेंगे Nikon 7200 जो कि मैंने इसको पहले से ऑन करके रखा था। और ये कुछ इस तरह से है। इसमें काफ़ी ज़बरदस्त फीचर्स है इसके अंदर। और इसको अपन ऑन करेंगे, बैटरी निकालेंगे। और इसमें बैटरी लगाएंगे। और इसके साथ एक कार्ड भी आया था 16 GB का। और इसमें स्लॉट ओपन करेंगे तो इसमें 2 कार्ड लगाने की जगह है। मेरे पास 16 GB है। तो ऑन करेंगे। इसके बाद लेंस लगाएंगे इसमें। ये हो गया हमारा हीरो तैयार। और इसमें आप देखेंगे क्या क्या फीचर्स है इसके अंदर। इसको ऑन करेंगे। इसमें बैटरी नहीं है, इसमें ऑटो फोकस है, PS AM, मैनुअल है, इसमें UI U1 U2 सेंस, फ्लैश, ये सारी चीज़ें आपको इसमें मिल जाएंगी। और जब इसको अपन घुमाएंगे यहाँ पे फ्लैश का ऑप्शन है यहाँ पे। और आप यहाँ पे माइक लगा सकते हैं, यहाँ माइक लगा सकते हैं। वाईफाई का ऑप्शन है आपको यहाँ पे। HDMI केबल मिल जाती है। और यहाँ पे हेडफोन लगाने की जगह मिल जाएगी आपको। और साइड कार्ड लगा सकते हैं। और उसमें NFC का लोगो यहाँ पे दिया गया है। और नीचे देखेंगे तो यहाँ बैटरी लगाने का है। ये छोटी सी स्क्रीन है, आपको अगर ऑन करेंगे तो उसमें फ्लैश भी ऑन हो जाएगी। ये फ्लैश ऑन हो गई। काफ़ी सारे मोड है इसमें, काफ़ी सारे फीचर्स है। बैटरी भी कम है तो मैं ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं करूँगा। वो अगर आपको लगता है कि YouTube में रह के मैं कुछ अच्छा काम कर रहा हूँ, कुछ चीज़ आप तक पहुँचा रहा हूँ, तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। बड़ी प्यारी फोटो आ रही है इससे तो। और इसमें जो भी आपकी फीचर्स है, जैसे मेन्यू है, यहाँ पे वाइट बैलेंस है, ISO है, यहाँ पे जूम, जूम आउट, जूम इन,
और आपको सारी चीज़ें मिल जाती है। इंट्रोडक्शन यहाँ पे मिल जाता है, वीडियो का लिए आपको यहाँ पे मोड मिल जाएगा, कैमरे के लिए यहाँ पे मिल जाएगा, एंड लेफ्ट एंड लाइट राइट और ओके आपको यहाँ पे मिल जाएगा। ISO के लिए आपको यहाँ पे शटर स्पीड के लिए यहाँ पे मिल जाएगा, ISO के लिए यहाँ पे मिल जाएगा आपको। और काफ़ी अच्छा फीचर्स है, मैंने पहली बार इसकी अनबॉक्सिंग करी है और काफ़ी बढ़िया है। चलिए फ्रेंड, तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। आगे भी मैं अनबॉक्सिंग करता रहूँगा ऐसे ही।